आज सका सात ऐसी सुमार आस पुण्य बावधन बुद्रुक परिसर हेलीकॉप्टर का एक मोटा अपला जे लोग प्रत्यक्षदर्शी दर्शी संपूर्ण प्रकार पे अपने सोब का पेल क्या आ, क्या आपने देखा यहाँ पे और क्या हुआ एक्जैक्टली आपको कैसे समझ में आया यहाँ कुछ हुआ है आ, हमें समझ आया आवाज आया बहुत जोर से आवाज आया ब्लास्ट जैसा हुआ था और एक्चुअली हम लोग यहाँ पे आ भी नहीं पाए थे सुबह उठे थे सुबह उठ के हमको काम पे जाना रहता है तो खाना वाना बनाने की कोशिश कर रहे थे तब तक हमको एक बहुत जोर से धमाका आवाज आया तो हम लोग वहाँ से यहाँ नहीं आए क्योंकि यहाँ पे रोज ऐसा होता रहता है मतलब काम चालू है तो आवाजें आती रहती हैं तो उतनी जानकारी नहीं थी कि यहाँ पे कुछ ऐसा हादसा हुआ है आप आप कहाँ रहते हो और आपने ये आवाज़ कितने बजे सुनी ये सात बज के पंद्रह मिनट पे सुनिय हम रहते हैं बावदान उत्तम नगर में बिल्डिंग है वहाँ पे काम चालू है तो वहाँ पे काम करते हैं और आप यहाँ कब पहुँचे और आपने यहाँ आके क्या देखा अभी तो अभी अभी जस्ट पहुंचे हैं दस मिनट पहले वहाँ आने नहीं, नहीं दिया जा रहा था क्योंकि रोक रहे थे पुलिस वगैरह वहाँ पे लगी थी आप क्या बताओगे आपने क्या देखा यहाँ पे, क्या देखा पे पे सुना और कैसे समझ में आया कुछ हुआ है हमने नहीं उन्होंने बताया था वही क्या देखा आपने हेलीकॉप्टर देखा उड़ता था अचानक गायब हो गया एक साथ और फिर क्या हुआ कैसे आवाज आई फिर क्या यहाँ पे एग्जैक्टली क्या हुआ आपने यहाँ आने के बाद क्या देखा फिर फट गया था जहाज तीन आदमी घायल हो गए थे, मर गए थे। नक्कीच तर हे संपूर्ण लोक हे जे दोघे जण आहेत तर ते हे या परिसरात राहतात सकाळी जेव्हा हे हेलिकॉप्टर उडालं तेव्हा उड्डाण घेतल्यानंतर या सर्वांनी हेलिकॉप्टर पाहिलं होतं मात्र अचानक हे हेलिकॉप्टर गायब झालं म्हणजेच हेलिकॉप्टर जे आहे ते खाली कोसळलं आणि त्यानंतर हा संपूर्ण दुर्दैवी असा अपघात झालेला आहे आपण जर पाहिलं तर आपण त्या घटनास्थळावर आहोत आता विविध अधिकारी जे आहेत ते या ठिकाणी घटनास्थळावर दाखल झालेले आहेत त्यांच्याकडून संपूर्ण पाहणी जी आहे ती केली जाते या संपूर्ण मदे, तीन जणांचा मृत्यू झालेला आहे प्रीतम भारद्वाज गिरीश पिल्लाई हे दोघे जण जे आहेत ते पायलट होते त्यासोबतच परमजित सिंह हे हो अशा तिघांचा या संपूर्ण घटनेमध्ये मृत्यू झालेला आहे अक्षरशः आपण जर पाहिलं तर या हेलिकॉप्टरचे तुकडे तुकडे जे आहेत त्या संपूर्ण या परिसरामध्ये पडलेल्या अजूनही पाहायला मिळतात मोनायनपूर आहे सिविक मिरर